अयोध्या से आ गए भाई हमारे घर पे तो पीढ़े चावल। हेलो दोस्तों, राम राम जी। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ और मस्त होंगे। तो दोस्तों, सुबह के बज चुके हैं भाई 8 और आए आप सभी का स्वागत करते हैं अपने एक और प्यारे से छोटे से ब्लॉग में। तो दोस्तों, सुबह के बज चुके हैं 8 और ये देखो इधर औलाद निकम्मी लग रही है फोन में। ये है भाई। और आ जाइए, किसी को चाय पीनी हो तो मैं पी रही हूँ चाय। और बाकी सारा काम कुछ भी नहीं किया है। नल आए थे, नल से पानी भर लिया है और घर में झाड़ू लगाया है। अभी बर्तन हमारे सब पड़े हैं, रोटी पानी सब कुछ करना है, वो भी चूल्हे पे। तो बने रहना ब्लॉग के साथ, आप लोगों को दिखाएंगे आगे का। तो अभी फिलहाल चाय पी लेती हूँ, आ जाइए आप लोग भी चाय पी लीजिए मेरे साथ। प्यार हमारा अम्र रहेगा, याद करेगा जमाना। यही गाना है। मैं मुमताज हूँ तेरे ख्वाबों की, तू मेरा साहिजहां। एक बात तो है यार, कोई है जो मेरे सुख में साथ दे या ना दे, लेकिन मेरे रोने से परेशान होने से बहुत फर्क पड़ता है भाई। तो बहुत बहुत धन्यवाद उन शख्सों को जो मेरे मतलब ऐसे उदास रहने पे मुझे इतनी जल्दी बात करते हैं और मुझे संभाल लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद भाई इन लोगों के लिए और इतना प्यार देने के लिए। तो अभी आगे का ब्लॉग बनाएंगे, आपको वो दिखाएंगे। फिलहाल चाय पी लेते हैं दोस्तों। फाइनली भाई बर्तन धोने के बाद आप लगा लिया आटा। अब करेंगे रोटी। और इतनी किस्मत खराब है भाई, जब तक रोटी कराऊँ ना ये धुआं मेरी आँखन में ही आवेगा इसकी साइड से। और उधर की साइड बैठ नहीं सकें क्योंकि वह उल्टा हाथ पड़ जाओ, फिर देखते जाए। और ये मेरे चूल्हा बढ़ाने पे रहेगा। ओ जी बुझको वीडियो बना रही थी तो अंश को मैंने फिरा दिया था। तो फिराने के चक्कर में एक चीज़ दिखाती हूँ और उसको अभी पता भी नहीं है। अब पता लगी। दोपहर के बज चुके हैं 3 और अब हम जा रहे हैं भाई इंडोन के लिए कागज़ बनवाने। कोई कागज़ रह रहे हैं जो। और ये इधर लगा दिया मैंने अभी फिलहाल। पोंछा नहाने के बाद पोंछा लगाया है, आज पहले नहीं लगाया था। और इधर चल दिए हम, ये आए मुझे लेने के लिए। और इधर अंश का भोंकाड़ा शुरू हो चुका है, अंश रो रहा है दबा के। और अद्विका और सोना नहीं रोती है हमारे लिए, क्योंकि इनको कोई मतलब नहीं है कहीं जाओ कहीं आओ। अंश भी नहीं रोता है, लेकिन आज अंश के साथ धोखा हो गया। अंश को चाहिए फ़ोन पापा का और पापा कह रहा है OTP आएगा इसमें। तो हेलो दोस्तों, ये देखो हमारे घर आ गए भाई कल्ला भैया राम मंदिर से पीले चावल लेके। तो ये अयोध्या से हमारे यहाँ पे तो भाई पीले चावल पहुँच चुके हैं घर पे। कमेंट करके बताना आप लोगों के घर पे पहुँचे हैं कि नहीं पहुँचे। तो हमारे यहाँ तो भाई घर घर पहुँचा रहे हैं ये कल्ला भैया सबके घर पीले चावलों को। और ये बता रहे हैं कुछ, तो मैं बाद में आवाज़ सेट कर रही हूँ क्योंकि आवाज़ आ ही नहीं इसमें, पता नहीं क्यों। तो कमेंट में भाई जय श्री राम रुकना नहीं चाहिए। और 22 तारीख को सभी जाना ये अयोध्या में। और भाई नहीं जा पाए वो छोटी दीपावली 21 तारीख को और 22 तारीख को अपने घर पे ही बना सकते हैं बड़ी दीपावली। तो घर पे दिए ज़रूर जलाएं सभी जो नहीं जा पाए। ठीक है दोस्तों, तो अभी आगे का दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। फ़िलहाल कल भैया से बात कर रही हूँ मैं क्योंकि आवाज़ नहीं आई है, इस कारण दोस्तों बहुत दिक्कत आ गई। तो दोस्तों कमेंट में जय श्री राम रुकना नहीं चाहिए भाई। और यह अयोध्या में से हमारे घर तो पहुंच चुके हैं, तो आप लोगों से यही बताना। तो बाय बाय, जय श्री राम। कमेंट में जय श्री राम बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए भाई। तो बता दीजिए सभी हिंदू भाई, कमेंट करना जय श्री राम जय श्री राम।